चलिए आज बनाते हैं ब्रेड पार्सल रेसिपी, जो खाने में तो बहुत ही यम्मी और इवनिंग टाइम में स्नैक्स में अगर मिल जाए तो थोड़ा मज़ा ही आ जाए, क्योंकि ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है मस्टर्ड ऑयल, धनिया पाउडर, लाल मिर्च कश्मीरी ली है और गरम मसाला, दही ले लिया है, नमक डाला, काली मिर्च डाली, चाट मसाला डाला, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। डालिए कलर, कैप्सिकम, पनीर, कॉर्न और हरा धनिया, टमाटर डालिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए, थोड़ी देर रख दीजिए। फिर डालिए पैन में, उसके बाद से कुक करिए, कवर करके थोड़ी देर लीजिए। ब्रेड उस पर लगाइए बटर। फिर मैंने यहाँ पे मेयोनीज और केचप मिला के एक चटनी बना ली थी। फिलिंग भरिए, ऊपर से लगाइए चीज, रोल करिए, तवे पे लगाइए बटर, या आपके पास घी लगाने का मन है तो घी लगाइए, अच्छे से सेक लीजिए, फ्राई कर लीजिए। उसके बाद एंजॉय करिए। इवनिंग स्नैक आपका कुछ ही दिन में रेडी।